वेलकम फ्रेंड्स, आज हम मौजूद हैं क्रीक मरीना साइट पर और आज हम बात करेंगे क्रीक मरीना प्रोजेक्ट के बारे में। क्रीक मरीना बुलंदोबाला ओशन फ्रंट रहायशी मंसूबा है जो कि DHA फेस 8 जोन सी में तामीर हो रहा है और ये बिल्कुल अराबियन सी के साहिल पर है जिसके सामने बंडल आइलैंड मौजूद हैं। मज़ीद ये क्रीक विस्टा की तर्ज पर लग्जरी अपार्टमेंट्स होंगे जो इन दिनों अंडर कंस्ट्रक्शन हैं। नाजरीन, बताता चलूँ कि DHA फेस 8 एक वसी और रीज़ रकबे पर फैला हुआ DHA का सबसे बड़ा फेस है जिसकी एक तरफ क्रिसेंट बे है जबकि इसकी दूसरी तरफ क्रीक विस्टा अपार्टमेंट्स हैं और अराबियन सी के फ्रंट पर क्रीक मरीना और दो दरिया का एरिया है। ये रकबा काफ़ी ऑर्गेनाइज्ड है। स्ट्रीट्स, रोड्स, सेवरेज और दीगर सहूलियात के हवाले से इस प्रोजेक्ट की कंस्ट्रक्शन 2006 में शुरू हुई थी और इसकी कंप्लीशन 2017 तक होनी थी जो ताहाल 2019 में अंडर कंस्ट्रक्शन है। इसमें 6 स्टार रेजिडेंशियल टावर्स बनाए जाएंगे जिन पर काम चल रहा है। नाजरीन, इस प्रोजेक्ट के पसे मंज़र पर एक नज़र दौड़ाते हैं। ये प्रोजेक्ट मैन हार्डेड ग्रुप और DHA की मुतफ़रका इत्तफ़ाक़ राय से 2005 में लॉन्च हुआ था। इस प्रोजेक्ट की डेवलपमेंट में कई मरतबा डिले होता रहा। शुरू में ये 2009 में मुकम्मल होना था। दोनों फ़रीक़ों के दरमियान इख्तिलाफ़ात होते रहे। फिर 2010 में 780 में से 280 अपार्टमेंट्स सेल किए गए थे जिनकी एवरेज प्राइस $2 लाख थी। जब 2011 में ये मंसूबा मुकम्मल ना हो सका तो ख़रीदारों ने परस्यू करने के लिए एक्शन कमेटी बनाई कि या तो रकम वापस की जाए या फिर प्रोजेक्ट को मुकम्मल किया जाए। ताहम 2015 में नैब ने क्रीक मरीना की मैनेजमेंट पर पब्लिक को धोखा देने का चार्ज लगाया। इस प्रोजेक्ट के आर्किटेक्ट हैं मैन हार्डेड ग्रुप कंपनी जिसके CEO डॉक्टर शहज़ाद नसीम हैं जो कि एक सिंगापुर बेस्ड कंपनी है और इसके अलावा DHA कमेटी मेंबरान मई 2012 में दुबई में डॉक्टर शहज़ाद नसीम से तावन के लिए मिले। तब डॉक्टर शहज़ाद नसीम ने बेरोक टोक DHA ऑफिशियल से कहा कि वो तावन नहीं कर रहे। ताहम उसने इत्तफ़ाक़ किया कि वो 3 साल में अपार्टमेंट्स को मुकम्मल कर सकते हैं अगर DHA कमेटी फ़ंड्स को रिलीज़ कराने में तावन करें। जबकि DHA कमेटी की तरफ से भी डॉक्टर शहज़ाद नसीम के ख़िलाफ़ FIR दर्ज करवाई गई थी। इसी असना में ख़रीदार पिसते रहे और ये दावा करते रहे कि उनकी रकम वापस की जाए या फिर इस प्रोजेक्ट को मुकम्मल किया जाए जबकि ये प्रोजेक्ट ताहाल अंडर कंस्ट्रक्शन है। इस प्रोजेक्ट के मास्टर प्लान को डिज़ाइन किया था हैच बेडनर एसोसिएट ने। इस मास्टर प्लान में शामिल हैं 8 24 स्टोरीज टावर्स जिनमें कुल 780 अपार्टमेंट्स होंगे। 3 और 4 बेडरूम्स के लग्जरी अपार्टमेंट्स जिनको जदीद अर्थक्वेक और स्टॉर्म्स वगैरह से बचाव की एहतियाती तदाबीर भी इख्तियार की गई हैं जिनमें से 3 टावर्स पर काम चल रहा है जबकि बाकी 5 टावर्स प्रपोज्ड हैं जिन पर ताहाल काम शुरू नहीं हो सका। क्रीक मरीना अपार्टमेंट्स इज़ अ लग्जरी सी साइड प्रोजेक्ट जिसकी कंप्लीशन ना सिर्फ ख़रीदारों बल्कि कराची की डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है। अपनी राय से हमें आगाह करें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।